अभी जो आपके स्क्रीन पे वीडियो चल रही है, इसकी साउंड सुनिए, इसकी आवाज़ सुनिए। तो जो आपका पूरा जिम का जो प्रोसेस है, मतलब जो क्या खाते हो, क्या चीज़ें करते हो, वो थोड़ा सा समझाइए। मैं अभी फ़िलहाल में 8-9 हज़ार रुपये खर्चा करता हूँ अपने ऊपर। हाँ, थोड़ा सा मेरा प्रोटीन तो मैं अब इसी वीडियो का जो साउंड है उसको क्लीन करके आपको सुनाता हूँ। जो आपका पूरा जिम का जो प्रोसेस है, मतलब जो क्या खाते हो, क्या चीज़ें करते हो, वो थोड़ा सा समझाइए। मैं अभी फ़िलहाल में 8-9 हज़ार रुपये खर्चा करता हूँ अपने ऊपर। हाँ, थोड़ा सा मेरा प्रोटीन तो मैं अब जो वॉइस आपने सुनी इसी वीडियो का था, बट इसकी वॉइस की क्लीनिंग करी गई थी। और ये चीज़ें आप भी कर सकते हो। मतलब कि हम जब भी वीडियो वगैरह बनाते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, तो बहुत बार नॉइज वगैरह उसमें आ जाता है। तो उस नॉइज को एक सिंगल क्लिक में कैसे रिमूव करा जाए अपने फ़ोन से, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले करना क्या है, प्ले स्टोर से जाकर के यूट्यूब का जो एडिटिंग एप्लीकेशन है YT क्रिएट, ये इंस्टॉल करना है। ठीक है, एप्लीकेशन का नाम है YT क्रिएट, प्ले स्टोर में आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे प्लस पे क्लिक करोगे। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फोटो वीडियो दोनों का ऑप्शन आएगा, आप वीडियो में चले जाना। अब जिस भी वीडियो को आपको सिलेक्ट करना है, मतलब जिसकी वॉइस आपको क्लीन करनी है, उस वीडियो को आपको यहाँ पे आकर के सिलेक्ट कर लेना है। आपकी कोई भी वीडियो हो सकती है, तो उसको सिंपल से आप सिलेक्ट कर लोगे। ठीक है, और सिलेक्ट करके फिर आगे के स्टेप्स करने हैं। तो मेरे पास इतने सारे वीडियो जो हैं, तो मैं किसी को भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। जैसे मैंने सपोज करो कि इसको सिलेक्ट किया, देन इम्पोर्ट पे क्लिक किया, अब प्ले। स्पॉन्सरशिप सीरीज की मैंने बहुत सारी वीडियोस पोस्ट की हैं प्रीवियस। तो ये वॉइस सुनाई दे रही है। अब इसमें अगर नॉइज होती तो मुझे क्या करना था, जैसे इधर आता, मैं वीडियो को इस तरह से टैप करके सिलेक्ट रखना है। इधर आओगे, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऑडियो क्लीनअप का। ठीक है, अगर आपकी भी वीडियो में ऐसी चीज़ें होगी, मतलब नॉइज वगैरह है, तो यहाँ पे आना है और यहाँ पे जो ऑप्शन मिलेगा आपको ऑडियो क्लीनअप, इस पर एक बार क्लिक करना है, बस सिंगल टैप करके छोड़ देना है। और यहाँ पे आपको परसेंट दिख रहा होगा, ये 100% तक होगा। जब ये 100% कंप्लीट हो जाएगा, तब इसकी नॉइज वगैरह क्लीन हो जाएगी। फिर इसी वीडियो की साउंड आप सुनोगे तो आप बोलोगे कि एकदम से बदल गया, नॉइज वगैरह सारी चीज़ें इसने चुटकियों में रिमूव कर दी। ये 100% हो गया। अब इसी वीडियो की वॉइस आपको फिर से सुनाता हूँ। प्रीवियस वो आप देखना तो समझ में आएगा। उस सीरीज में मैंने आपको एक बार्टर कोलैबोरेशन के बारे में बताया था, जैसे कि आप मेरे हाथ में एक प्रोडक्ट। ठीक है, तो जो स्टेप्स मैंने करे सेम इस सिंगल क्लिक से आप अपने किसी भी वीडियो का नॉइज रिमूव कर सकते हो। जैसे मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, जैसे बैक आया मैंने। ठीक है, अब यहाँ पे एक वीडियो है, इसको मैं प्ले करूँगा तो आप सुनना। का जो प्रोसेस है, देखो इस वीडियो में बहुत सारे शोरगुल है। ठीक है, अब मैं वापस से आ गया। अब इस पर ऑडियो क्लीनअप लगाता हूँ तो आपको बेहतर समझ में आएगा। सिलेक्ट किया मैंने, यहाँ पे क्लिक किया, ऑडियो क्लिप रिमूव हो गया, नॉइज रिमूव। अब सुनिएगा। जो क्या खाते हो, क्या चीज़ें करते हो, वो थोड़ा सा समझाइए। मैं अभी फ़िलहाल में 8-9 हज़ार रुपये खर्चा करता हूँ अपने ऊपर। हाँ, ठीक है, तो इस तरीके से आप सिंगल क्लिक में किसी भी वीडियो का ऑडियो जो नॉइज वगैरह है उनको रिमूव कर सकते हो। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। वीडियो को हाइप जरूर करना, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ये सब कुछ जब हो जाए, एडिटिंग कर लो, तो यहाँ पे एरो पे क्लिक करोगे। यहाँ पे क्लिक करके ये 1080 वगैरह सब सिलेक्ट करके एक्सपोर्ट पे क्लिक करके वीडियो एक्सपोर्ट कर लोगे। ठीक है, और वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी तो फिर इसको आपको यूट्यूब पे जहाँ पे भी अपलोड करना है आप अपलोड कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।